व्हाट्सअप गाइज, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो गाइज, आज का ब्लॉग होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग। आज के ब्लॉग में मैं आपको बताऊंगा जोगनी फॉल के बारे में, जो कि है मनाली के अंदर। और मनाली से जोगनी फॉल का जो डिस्टेंस पड़ता है वो है 4 किलोमीटर का। 2 घंटे का ट्रैक है। ये झरना इधर साइड घर है। बेसिकली इस ट्रैक को हम करते हैं वशिष्ठ टेम्पल होते हुए हमें जाना पड़ेगा। इसके 2 रूट हैं जो गूगल मैप शो करता है कि एक तो आपको पैदल कर सकते हो, आप मतलब आप ट्रैक करके कर सकते हो, जो वशिष्ठ टेम्पल होते हुए आप आगे ट्रैकिंग कर सकते हो। दूसरा ये है कि अगर आप जोगनी फॉल जाना चाहते हो तो वशिष्ठ टेम्पल तक आप बाय बाइक या फिर स्कूटर या फिर टैक्सी वगैरह करके जा सकते हो। उसके बाद आपको एक्चुअल में ट्रैक करना पड़ेगा। वहाँ से आपका 2 घंटे का ट्रैक शुरू होता है। जोगनी फॉल की जो हाइट है वो 150 मीटर की है और पूरे साल ही ऑलमोस्ट एक्टिव रहता है। लोकल मनाली ऐसा है। आंटी जोगनी फॉल के लिए यहीं से जोगनी फॉल के यहाँ से भी रास्ता बताया था, ये तो बंद है। चलो इस ट्रैक की कोई भी फीस नहीं है वैसे तो, और फ्री ऑफ कॉस्ट है और मॉडरेट ट्रैक है वैसे तो। ये इजीली आप कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन करनी पड़ेगी इस ट्रैक के लिए, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। मॉडरेट ट्रैक है, आप इजीली कर सकते हो। यंगस्टर के लिए तो कोई दिक्कत नहीं होगी, बट बच्चे और थोड़ा एजड जो पर्सन हो उसको ले जाना अवॉइड ही करो। थोड़ा सा ये देख के चलना, आप रेनी सीज़न के अंदर ना ही जाओ तो ही ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसके अंदर क्या है कि बहुत ज़्यादा स्टीप चढ़ाई है और थोड़ा सा पहले वेदर कंडीशंस वगैरह देख के जाओ तो ही ज़्यादा बेटर है। किन किन चीज़ों का प्रिकॉशन आपको अपने साथ लेके चलना है, इन चीज़ों के बारे में आपको मैं बता दूँ। एक एक्स्ट्रा पेयर ऑफ क्लॉथ लेके चलना, एक शूज़ लेके चलना और वाटर बॉटल अपने साथ लेके चलना और कैमरा जरूर लेके जाना अपने साथ। सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग अगर इस ट्रैक को कंप्लीट कर ले तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। बट ये है कि सनराइज़ आपको नहीं नज़र आएगा। सनराइज़ इसलिए नज़र नहीं आएगा, जिस साइड को जोगनी फॉल गिरता है उस साइड से ही सनराइज़ होता है, तो दैट्स वाई इस वजह से आपको नज़र नहीं आएगा सनराइज़। जोगनी फॉल, वो सामने वो रहा, वो जोगनी फॉल है, वो सारे फॉरेनर नहा रहे हैं।